हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग नंबर 4। अभी हम आज जा रहे हैं कोरल आइलैंड पे और 2-3 आइलैंड और हैं। स्पीड बोट में जाएंगे और बहुत सारी चीज़ें और भी करेंगे, तो स्टे ट्यून्ड। चलते हैं, यू में एंजॉय द रेस्ट ऑफ द व्लॉग। चलिए शुरू करते हैं। और हाँ, टैटू देखते हो। वीआईपी लग रहे हैं आज। Finally at Coral Island. हम लोग बनाना बोट और जेट स्की में गए जो वहाँ पे खड़ी हुई है, लेकिन अपेरेंटली वीडियो वॉज नॉट अलाउड इट, तो यार वीडियो तो बना ही नहीं। लेकिन उन्होंने तस्वीरें खींची, शायद तस्वीरें हम आपको जाते वक्त देंगे। वैसे कोरल आइलैंड है मस्त, तो अभी पानी में डाल रहे हैं हम पे। अभी पूल मतलब अभी आइलैंड से पहुँचेंगे, थकाए। अभी 15-20 मिनट रेस्ट करेंगे, फिर जाएंगे पूल साइड आपको दिखाऊंगा नहीं, कल वाले व्लॉग में देख ली होगी, व्लॉग 3 में देख ली होगी। तो बस इतना ही था। और टैटू चेक कर दो, टैटू तो दिखाओ। ये टैटू देख लो, ये जैसा टैटू नहीं है दुनिया में, खाली सी है ये। तो बस ये व्लॉग ख़त्म करते हैं। मेरे याद से इसमें एक ही जगह घूमे, लेकिन इन्जॉय हो रहा है किया। व्लॉग नंबर 4 एंडेड। अभी यार मेरे को लग रहा है अगर आज मैं कहीं बाहर नहीं जाता हूँ रात को, तो यार हाँ, तो अगर जो है ना इसमें आगे मैं कुछ करता हूँ व्लॉग में, तो ये बस ख़त्म कर रहा हूँ मैं। अगर आज रात को मैंने कुछ किया तो वो व्लॉग 5 में आप देख लेंगे, जैसे मैंने व्लॉग 2 में भी किया था। बस सही है यार, इतना ही था आज के व्लॉग में। अब तक फिर मिलते हैं कल। बाय बाय, टाटा, पीस आउट, टाटा टाटा टाटा। आज के ब्लॉग को शूट करने में बहुत ज़्यादा मज़ा आया,
क्योंकि ये जो उसमें था ना बीच, और मैं आपको बता दूँ मैं जेट स्की में गया था जो मोटरसाइकिल वाटर बाइक होती है, और बनाना राइड में भी, लेकिन उधर की शूट नहीं कर पाई क्योंकि वो फास्ट होती है और मोबाइल नॉट अलाउड। तो बस इस वजह से शूट नहीं की। बाय बाय, टाटा, टेक केयर एंड नवाज़ फ्रेंड जो कि पहले आ चुका है, तो बाय। तो जी व्लॉग हैज़ बीन फाइनली एडिटेड, और मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि यार ये व्लॉग थोड़ा छोटा था आई नो, लेकिन यार इसको एडिट करने में बहुत ज़्यादा मुश्किल लगी है, क्योंकि जो वो मैं जब स्पीड बोट में था तो यार गाने को और जो है ना बोट के मतलब जो वॉइस आ रहा था पीछे से पानी का, उसको मैच करना बहुत ज़्यादा मुश्किल था, और मेरे को गाना बहुत मुश्किल से ढूंढने को मिला। तो इफ़ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब। सुबह 8 बजे से बैठा हूँ अभी 1 बज रहा है दोपहर का, और अभी तक एडिटिंग ख़त्म नहीं हुई है, मतलब अभी भी मेरे को एक फाइनल टच देना है और म्यूज़िक का थोड़ा साउंड सेट करना है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, पीस, मीट यू इन द नेक्स्ट वन। शायद इसी हफ्ते आ जाए, शायद अगले हफ्ते आ जाए, लेकिन अभी मेरी छुट्टियाँ चल रही हैं बकरा ईद की वजह से। तो आप सब लोगों को एडवांस में ईद मुबारक। अगर ईद से पहले मेरा ब्लॉग आया तो फिर मैं बता दूंगा, लेकिन एडवांस में आप लोगों को ईद मुबारक। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, प्लीज़।